ऐसे निकल, ऐसे ही हाँ इसी तरफ से निकल। الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد رمضان المبارك کا مہینہ ختم ہوا اور ہم لوگ اللہ کے فضل سے دو گانے عید ادا کر چکے یہ عید کی دو رکعت اصل میں اللہ کے دربار میں سجدہ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان جیسے بابرکت اور تربیت والے مہینے کو گزارنے کی توفیق دی اور اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کہ ہم سب اپنا احتساب کریں اپنا جائزہ لیں اپنے اعمال کو دیکھیں اور اپنے دامن میں کچھ نیکیوں کو سمیٹیں رمضان کا مہینہ یہی پیغام لے کے آتا ہے کہ گناہوں سے بھری زندگی گناہوں سے لت پت زندگی کے لیے گناہوں سے بچنے گناہوں سے نکلنے اور ابھرنے اور اپنے آپ کی اپنے نفس کی اپنے مزاج کی اپنے سماج کی تطہیر اور صفائی کی تربیت ہم سب مل جل کر کریں یہی اصل پیغام ہے رمضان کا یہی خلاصہ ہے عبادتوں کا ہم رات کو تنہائیوں میں اور رات کو مسجدوں میں اپنے برے حال پر روئیں گڑگڑائیں اپنے گناہوں سے اللہ سے معافی مانگیں توبہ کریں اور آنے والے دنوں میں صراط مستقیم پہ چلنے کا عہد کریں یہی پیغام ہے رمضان کا اور یہی ٹریننگ ہے اس 30 دن رمضان المبارک یہ تربیت کا مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس تربیت کے مہینے میں ایسا نظام بنا رکھا ہے کہ انسان اگر اپنے نفس کا جائزہ لیتا رہے اپنے اعمال کا جائزہ لیتا رہے اور پورے ارادے کے ساتھ پورے حوصلے اور عزم کے ساتھ اگر عبادتوں میں وقت گزارے تو پورے سال اس کے اثرات زندگی پہ چھائے رہیں گے اور رمضان کی ایک مصلحت یہ ہے اور تربیت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہم اس کے اثرات کو پورے سال پہ پھیلا دیں رمضان المبارک کی یہ تربیت ہر لحاظ سے قابل قدر ہے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم رمضان سے ملنے والے پیغام کو نہ صرف آنے والے 11 مہینوں پہ پھیلائیں بلکہ پوری زندگی پر پھیلا دیں اس طور پر کہ ہم اللہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں جھکاتے رہیں گے اللہ کی عبادت کرتے ہیں کرتے رہیں گے جو حق ہے ہمارے اوپر اپنا گھر والوں کا پڑوس والوں کا اس ملک کا اس حق کو ہم ادا کرتے رہیں یہی پیغام ہے رمضان کا اور یہی ذمہ داری ہے ہماری رمضان المبارک کی ایک خاص جہت قرآن مجید قرآن مجید اسی رمضان المبارک کے اندر نازل کیا گیا اور قرآن مجید کا خاص تعلق ہے رمضان المبارک سے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان کے دنوں میں لوگوں کے دلوں کو متوجہ کر رکھا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ملتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ملتی ہے وہ قرآن مجید کو بطور ورد اپنے سینے سے لگائے رکھتا ہے
और याद रखिए ये किताब मुबीन अगर इस कलब मुबीन के अंदर महफूज रहे और अगर इस लिसान मुबीन पर जारी रहे दुनिया की मजबूत ठोकरें भी आपको पामाल नहीं कर सकेंगे। कुरान मजीद का खास ताल्लुक है इस रमजान से और उसी का एक इजहार तरावीह भी है। तरावीह हम सब पढ़ते हैं और बड़े एहतमाम के साथ पढ़ते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है एक जमाना वो भी था इसी शहर मुंगेर का जब लोग मस्जिदों में तरावीह का इंतजाम नहीं कर पाते थे और उस जमाने में खानकाह रहमानी की जानिब से तरावीह का खुसूसी इंतजाम हाफिजों के साथ किया जाया करता था। अल्लाह का फजल है बरसों की मेहनत के बाद मिजाज बना है तरावीह सुनने का, हुफ्फाज की तालीम का, कुरान मजीद सुनने का, कुरान मजीद पढ़ने का, ये बड़ी अच्छी अलामत। लेकिन एक बात याद रखिए कुरान मजीद हमें पढ़ना है, तरावीह हमें पढ़नी है और शौर से पढ़ना है और पढ़नी है जिस तरीके से अल्लाह ताला ने बताया समझाया और सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। कुरान मजीद हम सुनते हैं रमजान मुबारक के अंदर तरावीह भी और पूरे कुरान मजीद को सुनना चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, ये सुन्नत है और पूरे कुरान मजीद का जिक्र होना चाहिए। लेकिन एक बात याद रखिए रमजान मुबारक की तमाम रातों के अंदर चांद निकलने से लेकर चांद होने तक तरावीह का पढ़ना जिम्मेदारी है हमारी भी, जिम्मेदारी है आपकी। ये समझ कि हमने सोलह रमजान को तरावीह मुकम्मल कर ली, कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया, दुनिया हमने तरावीह की जिम्मेदारी खत्म हुई, ये हमारी समझ हो सकती है। ये समझ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई, ये समझ सहाबा किराम ने नहीं दी, ये समझ उलमा ए निजाम ने नहीं दी, अइमा ए किराम ने नहीं। तरावीह चांद निकलने से लेकर चांद की इब्तिदा तक तरावीह होनी चाहिए। जो लोग ये समझते हैं कि 17 दिन के कुरान मजीद हमने सुन लिया तरावीह की जिम्मेदारी मुकम्मल हो गई, ये बात अधूरी है न समझी की। तरावीह 17 दिन में आपने कुरान मजीद सुनकर मुकम्मल कर लिया, बड़ी अच्छी बात। कुरान मजीद पहले पहले से लेकर तीसरे पहले तक पढ़ लिया आपने, एक सुन्नत को जरूरी सुन्नत को आपने पूरा किया। लेकिन अगर इसके बाद आप 18 से 19 से 21 से तरावीह छोड़ देते हैं तो एक ज्यादा जरूरी सुन्नत को आप छोड़ रहे तरावीह का पढ़ना और चांद की इब्तिदा तक पढ़ते रहना जिम्मेदारी हम सबों की है। एक नई रवायत चलने लगी है और बड़े शहरों से छोटे शहरों में आ रही है, 5 जगहों के लोग 6 दिनों में तरावीह मुकम्मल कर लिया करते हैं, पूरा पढ़ना शुरू है और 6 दिनों के बाद ये समझते हैं कि बाकी जो बचे 25 के 26 दिन तरावीह की जिम्मेदारी होने की नहीं, गलत है, 100% गलत। तरावीह का पहली रमजान मुबारक की रात से लेकर जब तक के चांद का सबूत नहीं होता है उस वक्त तक तरावीह पढ़ना है जिन्होंने, ये मसला मेरा ख्याल है हमारे दिलों में रहना चाहिए। मस्जिद की आसानी की बुनियाद पर, मुसल्लियों की आसानी की बुनियाद पर, हुफ्फाज की आसानी की बुनियाद पर तरावीह अगर खत्म कुरान 15 दिनों में कर लेते हैं, बकिया 15 दिनों में पूरा तरावीह होनी चाहिए। इस बात को हमारे भाई याद में रखें और इस बात को अपने भाइयों तक मजबूती के साथ पहुंचाए। ये रमजान मुबारक मुझे याद आ रहा है, इस रमजान में बड़ी हलचल रही है खास की जिसका कोई ताल्लुक दीन और शरीयत से नहीं है, लेकिन पूरी दुनिया ने उसका तस्करा। इस रमजान की एक बात खास ये हुई कि यह रमजान शुरू हुआ 1999 और रमजान खत्म हुआ 2000 से रमजान मुबारक पूरा हुआ है
तो बहुत से लोग तो तफरी में कहते हैं कि माशाल्लाह 2 साल रोजा रहे। 1999 में शुरू किया, सन 2000 में खत्म किया, 2 साल रोजा रख लिया। अल्लाह ताला इस जमाने को कबूल करे, बड़ी अच्छी बात। पहली जनवरी को लोग खुशियां मनाते हैं, पहली जनवरी को लोग पिकनिक किया करते हैं। मैं नहीं जानता आप हजरात ने किस तरह पिकनिक मनाया और खुशियां मनाई सर्दी में खुजरे हुए ये दिन, जबकि 9 बजे नमाज पढ़ने में कुछ भाइयों को तकलीफ महसूस होती है। न जाने पहली जनवरी को क्या गुजारी और किस तरह गुजारा आपने। मैं तो अल्लाह के फजल से आपसे बहुत दूर होने का तजर्बा में बैठा हुआ था, इसलिए मुझे पता नहीं कि पहली जनवरी किस तरह आई और किस तरह गई। लेकिन एक बात जो मेरे दिल में है और मैं चाहता हूं कि आपको मुतरफा करूं उस तरफ, पहली जनवरी आई, पूरी दुनिया में है चल रही, नया साल आ रहा, यहां तक तो ठीक। लोग कह रहे हैं नई सदी आ रही है, लोग कह रहे हैं नया हजार आ रहा, तीसरा हजार साल शुरू हो रहा, नई सदी का पहला दिन शुरू हो रहा। और बड़ी मजबूती के साथ पूरी दुनिया में यह बात कही गई, मिलियन मिलियन शुरू हो गया है, हजार साल शुरू हो गया है। लेकिन ये कहां कहां का हिसाब, मैं तो मदरसे का मौलवी हूं और हिसाब में हूं कमजोर, लेकिन डिग्री पर हिसाब करना तो मैं अच्छी तरह जानता हूं। गिनती शुरू होती है 1 से, गिनती शुरू होती है 1 से, खत्म हुआ करती है 100 पर, जब 100 पूरा होता है तो सभी पूरी हुआ करती है। लेकिन यारों ने सफा 1 साल यानी 365 दिन पहले ही साल को और सदी को पूरा कर दिया। यह कह दिया कि 1999 के अंदर यह सदी पूरी हो गई और दूसरा 1000 साल पूरा हो गया। और हमारे भाइयों ने भी मस्जिद में बहुत से भाइयों ने जो कभी कभी बिला वजह फिरासत ईमानी गिनती कमजोर पड़ जाती है और मौलाना पत्रिका से धुंधली हो जाया करती है, तो वो अंग्रेजी हिसाब समझे बगैर ऐलान को सुन लिया करते हैं, तो मस्जिद ही में दुआ करने लगे, अरे अल्लाह ये है नया हजार और नई सदी हम सबों के लिए खुशगवार साबित हो। दुआ करने में कोई पैर नहीं और दुआ के ऊपर कोई सीलिंग भी नहीं है, मैं अच्छी तरह जानता हूं। लेकिन आप मुझे बताएं, हकायक से गुरेज करके जो बात पूरी दुनिया में कही जा रही है, आपकी सलाहत मोमिनाना अगर इसको कबूल कर लिया है, बड़ी कमजोर रहेगा। न नई सदी शुरू हुई और न नया हजार शुरू हुआ, सिर्फ नया साल शुरू हुआ। और मेरे भाई, आप तो साहिब ईमान और साहिब ईमान की बसीरत से, साहिब ईमान की बसीरत से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतरफा किया, इत्तकू मिन फिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजू बिअमरिल्लाह, इत्तकू मिन फिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजू बिअमरिल्लाह। मोमिन की फिरासत से डरो, मोमिन की फिरासत से बचो। क्यों? इसलिए कि वो खुदा की नूर से देखता है। मोमिन की फिरासत से डरो इसलिए कि वो खुदा की निगाह से देखता है। और अगर हमारे और आपके पास फरासत मोमिनाना है, फरासत ईमानाना है, तो फिर यकीन मानिए इस झूठ को जो इंटरनेशनल झूठ बोला गया है, हमें पहले मरहले में निकाल देना चाहिए। न कोई नई सदी शुरू हुई, न कोई नया हजार साल शुरू हुआ, कुछ भी तो नहीं शुरू हुआ। लेकिन मैं बात कहूं अपने दिल की, इस दुनिया में अजीब समाचार, लोग आमतौर पर दिमाग का काम काम से लिया करते हैं, दिमाग का काम काम से लिया करते हैं, दिमाग से सोचते नहीं। फलवा कह रहा था इसलिए सही होगा, अरे भाई कैसे सही होगा, जिनके दस बज रहे हैं, अगर आप कहें कि 10 आदमी ने कहा है कि रात के 10 बज रहे हैं, तो रात और दिन का मसला वोटिंग पे कह हुआ करता है। जिस तरह चांद का मसला वोटिंग पे कह नहीं होता कि मुसलमान ने वोट दे दिया इसलिए 28 रमजान को ईद पढ़ा दीजिए, नहीं चल सकती है बात। इसी तरह से दिन और रात की बात हकायक के ऊपर वोटिंग नहीं चला करती, नुमाइंदों को चुनने के अंदर वोटिंग चला करती। अगर पूरी दुनिया मिलकर के ये कह दे नया हजार शुरू हो गया, नया नई सदी शुरू हो गई, गलत है ये बात, गलत है ये बात, इसके अंदर कोई सच्चाई नहीं। और इससे अलग होकर एक बात मैं कहूंगा, ये नया साल, ये नई सदी, ये नया हजार, आप बंद करके सोचिए,
और क्या कह रहे जा रही है आप कौन कीजिए ये नया सूरत कौन सा तोहफा दिया जा रहा है आपको फस्ल इखलास फाका मोहताजी बेकसी बेबसी बेराजगी बदचलनी बदनिकही इसके अलावा क्या भी देने वाला है ये ताला कौन सी रोक लगाएंगे नए सूरत के साथ लम्हा की खुशी बुलाने वाले और लम्हा की खुशी बुलाने वाले कभी दिल पे हाथ रख के सोचे कि कल लम्हों की खुशियों के बाद वही मसाए वही मुश्किल वही मामला जो 31 दिसंबर को थे वो पहली जनवरी को भी रहेंगे वो पहली फरवरी को पहली मार्च को भी और साहिब ईमान के लिए तारीख की तब्दीली के अंदर कोई फर्क नहीं सूरत का काम है करना सूरज का काम है करना सूरज निकलता है कोई पैगाम लेकर आपके लिए नहीं करता चांद आता है सामने कोई पैगाम लेकर नहीं आता पैगाम तो आपके पास चाहे पैगाम तो आप है आप जानेंगे नया पैगाम मिलेगा आप नहीं जानेंगे नया पैगाम नहीं पहली जनवरी की कोई कीमत नहीं नई नए साल और नई सदी की पहली तारीख और पहले सूरज की कोई कीमत नहीं अगर कीमत है आपके अमल की कीमत है दुनिया के अमल की कीमत अगर पहली तारीख को कोई इंसान इरादा करता है हमारा समाज और हमारा मुल्क इरादा करता है जितनी बेईमानियां हमने कर ली अब नई सदी में बेईमानी नहीं करेंगे अब नई सदी में घोटाला नहीं करेंगे अब नई सदी में चोरी नहीं करेंगे अब नई सदी में इज्जत और इज्जत को महफूज रखेंगे अब नई सदी में खुदा के सामने सब झुकाएंगे ईमानदारी के साथ अगर रह सकता है तो यकीन मानिए वो तारीख वो दिन तब्दील की तारीख होगी और वो तारीख याद रखने वाली तारीख लेकिन ये तब्दील सूरज के आने और निकलने की वजह से नहीं होती इंसानों के इरादे की वजह से इंसानों के अर्थ की वजह से होती अगर हम और आप इरादा करेंगे तो नई सदी मुबारक अगर हम और आप इरादा तब्दीली का बदलाव का नहीं करेंगे तो सदैव आपकी जाती रहती है साल आता रहता रहता है सूरज का काम नहीं करना आप इससे बात करेंगे जबकि नदी देगा आप बात नहीं करेंगे जब मैं मिलेगा पहली नदी तो खुलेगी चाहे आप पिकनिक मनाए और चाहे पिकनिक नहीं और याद रखे नए साल का इंतजार करने वालों और नए सूरज का इंतजार करने वालों नए पेटों में कुछ रखा हुआ नहीं नए पेटों में कुछ नहीं रखा हुआ है ये नहीं करने को रोज मिला सकती है सूरज की नहीं करने को रोज मिला करती है इन करों में कुछ तलाश करने की जरूरत नहीं है अगर तलाश करना है दिल की गहराइयों के अंदर ईमान को तलाश कीजिए दिल की गहराइयों के अंदर इबादत की लज्जत को तलाश कीजिए अगर दिल की गहराइयों में ईमान और इबादत की लज्जत की कर्मों को देखने की आदत मिलेगी तो यकीन मानेंगे दुनिया हमारे सब हो और इन कर्मों में भरा क्या है इन कर्मों में भरा क्या है रात की तारीखों से घबराने नहीं चाहिए रात की तारीखों से घबराने नहीं चाहिए रात की तारीखियां हमारे लिए बड़ा मकाम रखती है रात की तारीखियां हमारे लिए बहुत बहुत मकाम रखती है समझने वालों की जरूरत है फिरासत ईमान की जरूरत है फिरासत मोमिनाना की जरूरत है जिनकी कर्मों में जो चीज लोग तलाश करते हैं यकीन मानिए रात की तारीखियों में वो चीज मिला करती है अगर हमने आपने लैलतुल कद्र सदर कद्र की तारीखियों को अपने दिलों में सजा लिया होता तो यकीन मानिए जमाने का सूरज हमारी तारीख राहों को रोशन करने के लिए जमीन से फिर जाता यकीन मानिए अगर हमने लैलतुल कद्र के अंदर अपने आंखों से अपनी आहों से अल्लाह ताला को याद किया होता तो यकीन मानिए दिन के सूरज को अल्लाह ताला हमारी राहों को रोशन करने के लिए दिखा रहा है इसलिए रात की तारीखियों से घबराना नहीं चाहिए हमारी रात हमारी बिजली हुई रातें सदे पत्र की रमजान की अगर ये याद से बिजली है अगर ये अल्लाह की याद से बिजली है और अगर अल्लाह की याद में रातों को गुजारने का इरादा है तो यकीन मानिए ये निकलने वाला सूरज ये नया साल और ये पुराना साल हर दिन हमारे लिए नया है हर सूरज हमारे लिए पैगाम है और पैगाम ये है ईमान के साथ हलालत ईमान के साथ कुव्वत
بےمانی کے ساتھ زندہ رہے, اللہ کی عبادت کرے, اس ملک کو وہ تحفہ دے جو تحفہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو دینے کے لیے دیا, سچائی کا, ایمانداری کا, وفاداری کا, وفاداری کا, اور اس ملک کو, اس ملت کو, اس سماج کو ترقی دینے. یہ کوئی جلوائی نئی صدی اور نئے ہزار اور خوشی منانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ میں تو یہ کہوں گا رات کی تاریخوں کو اپنا نہیں بنائیں گے, رات کی تاریخوں کو اپنا نہیں بنائیں گے, جن کا سورج آپ کے قدموں میں ہوگا اور آپ کامیاب و کامران ہوں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين. اما بعد, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد من قعد وصام. وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكه المقربين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله تعالى يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم بما تصنعون. السلام علیکم. Yeah.